यह लड़का किताब में बने चित्र को जैसे ही पेंट करता है तभी उसके फ्रेंड के गाल पर पेंट लग जाता है। यह देखकर लड़का डर जाता है और जल्दी से उस पेंट को मिटा देता है। तभी देखता है कि कुछ पेंट की बूंदें उसके गाल पर लगी होती हैं। फिर वह लड़का किताब को अपने फ्रेंड को दे देता है। तभी उसका फ्रेंड जैसे ही पेंट को मिटाता है तभी लड़के के गाल से भी पेंट मिट जाता है। फिर वह लड़का अपने दूसरे गाल का पेंट मिटाने को बोलता है। तभी उसका फ्रेंड ग्लास में रखे पेंट में जैसे ही कलम को डालता है तभी ग्लास का सारा पेंट उस चित्र पर गिर जाता है। उसके बाद लड़के के गाल पर जो हुआ उसे देखने से पहले रुक जा बेटा, मुझे पता है तुम्हारे मोबाइल में मैजिक नहीं हो रहा है। मैजिक करने के लिए सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर उसके बाद इस जादुई बटन पर टैप करना है और यूज दिस साउंड दबा के रखना है और कुछ इस प्रकार का मैजिक होगा। अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा है मेरी बातों पर तो बेटा तू खुद ही करके देख। तभी उस लड़के का पूरा गाल हरा हो जाता है।